ज्ञान त्रियाम दर्शन ज्ञानांजन सला गया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय इष्टदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय सद्भक्ताय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादी गौर भक्त वृंद बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम आज बार जोर करें बोल हरे ठाकुर ब्रजमंडल परिक्रमा करते नवद्वीप धाम परिक्रमा करे अपना दो हाथ लाल नवद्वीप धाम में परिक्रमा तो फल पावे नहीं तार संगे संगे अपनी श्री वृंदावन धाम में परिक्रमा फल पावे ऐसे नहीं ऐसा के बोला हुआ है गुप्त वृंदावन हल एक स्थान की हल एक हल वृंदावन की स्थान एक हल कुमुदा पर कुमुदा बन अर्थ हल जेखाने राधा गोविंद कुमुद जाने तो बंगला की बोले जाने रात्रि जे चंद्रमारे किरण जो फूले की बोले तुम्हारे बांगला कुमुदिनी फूल अतएव जेखाने राधा गोविंद सही सुंदर पुष्कर मध्य जेखाने कुमुद फूल बागिचा मध्य जेभावे सेखाने लुक्का छुपी सेखाने खेलते कखनो कखनो कृष्ण तिनी चोर होते एखाने तिनी खुशते हबे श्री राधा रानी के आर राधा रानी किने की करते सेखाने से कुमुद फूल चार प्रकार कुमुद रंगर फूल सेखाने प्रस्फुटित होतो एकटी होलो नील कमल एकटी होलो साधा कमल एकटी होलो रक्त कमल आर एकटी होलो हलुद रंगर कलर एखाने राधा रानी जेखाने तिनी लुकाते ওই হলুদ রঙের যে ফুল ছিল ওর মাঝখান না নিজের মুখটাকে এইরকম উপরে করে তিনি সেখানে লুকাতেন রাধারায়ণ বলতে আবাস দিতেন এবার কৃষ্ণ খুঁজত কোথায় সে রাধারায়ণ কিন্তু তিনি আর খুঁজতে খুঁজতে আর কোথায় পেতেন না কেননা ভগবানকে বলা হয়েছে ওনার সমস্ত অঙ্গগুলো হলো বলে নম পঙ্কজ নাভায় নম পঙ্কজ মালিনী নম পঙ্কজ নেত্রায় নমস্তে পঙ্কজাঙ্গ্রায় ভগবান নে সমস্ত অঙ্গকে ওই কমল পুষ্প সঙ্গে তুলনা দেওয়া হয়েছে মুখ কমল হস্ত কমল চরণ কমল নেত্র কমল সমস্ত কমল কমল আর রাধারানী রঙ হল তপ্ত কাঞ্চন গৌরাঙ্গী তড়িত সুবর্ণ চম্পকন প্রদীপ্ত গৌর বিগ্রহে মুখ প্রভা পরাস্ত কোটি এখানে রাধারানীর মুখটা হল একদম হলুদ রঙের মতো তড়িত সুবর্ণ চম্পক তপ্ত কাঞ্চন এখন কৃষ্ণ তো খুঁজে খুঁজে আর কিছুতেই পায় না বলে রাধারানী তিনি কোথায় তিনি ব্যাকুল হয়ে যায় বলে আমি এবার হেরে গেছি এবার তুমি দর্শন দাও তখন রাধারানী তিনি ওই মাছ খান থেকে সেখানে প্রকট হচ্ছে এখন কৃষ্ণ তো হেরে গেল এখন রাধারানী এখন চোর হয়েছে এখন কৃষ্ণকে খুঁজতে হবে কৃষ্ণ কৃষ্ণ এখন কৃষ্ণকে লুকাতে হবে রাধারানী খুঁজবে এখন কৃষ্ণ এখানে গিয়ে লুকায় ওই নীল কমর মাঝখানে নিজের মুখটা উপর করে সেখানে দাঁড়িয়ে যেতে এখন রাধারানী খুঁজত এখন খুঁজতে খুঁজতে আর কৃষ্ণকে পেতই না হ্যাঁ কেননা সেই
পুষ্প রঙের সঙ্গে কৃষ্ণের মুক্তা মিলে গেছে। এই জন্য কৃষ্ণ কি বলছে, হ্যাঁ, ইন্দ্র নীলাজিনি কৃষ্ণ রূপখানি হেরিয়া কদম্ব মোলে মানব চাটন না চলে চরণ মানব চাটন না চলে চরণ সংসার কে লম ভোলে। এখানে কৃষ্ণ মুখটা হলো একদম কমল দিয়ে একদম নীল রঙের রাধারানী খুঁজে খুঁজে যেন পায় না, তখন রাধারানী বলে ফেল হয়ে গেছে গোবিন্দ তুমি কোথায় আছে প্রকট হও, তখন কৃষ্ণ তুমি নীল কমলের মাঝখান থেকে ওখান থেকে তুমি প্রকট হচ্ছেন। এই জন্য এই স্থানটা হলো ওই স্থান এইটা, তবে এখানে এলে আপনি কি পেলেন সেখানে ওই যে কুমুদ বনের ফল নিজের থেকে এখানে আপনি প্রাপ্ত হয়ে গেলেন। হ্যাঁ, আর এখানকার এটি সমুদ্রগড় ইয়ে স্থানের তো ফল তো পেয়ে গেলেন, আর এই স্থানটা হলো অভিরণ্য দ্বারকা। যদি কেউ দ্বারকা গেলে তুমি যে ফল পাবে এখানে এলে সেই ফল পেয়ে যাবে। আর এইটা এটা হলো আমাদের গঙ্গা সাগর। হ্যাঁ, এটা হলো গঙ্গা সাগর, বল না সমস্ত তীর্থ বার বার গঙ্গা সাগর একবার। হ্যাঁ, কেউ কেউ না শিব ঠাকুর তিনি পার্বতীকে বলছিল পার্বতী ইয়ে নবদ্বীপ ধামের এত মহিমা, নবদ্বীপ ধামের এত মহিমা, পৃথিবীতে যত তীর্থ আছে যদি কোটি কোটি বার কেউ সমস্ত তীর্থকে যদি কেউ দর্শন করে যদি একবার কেউ নবদ্বীপ ধাম পরিক্রমা করে তা থেকে তিনি কোটি গুণ ফল পাবে। শিব ঠাকুর পার্বতীকে বলছে, হ্যাঁ বলে পার্বতী ইয়ে কথা বিশ্বাস হওয়া বহুত কঠিন। এই জন্য কিছু লোকরা বলে না আরে গঙ্গা সাগরে যাওয়া হলো না আমাদের, শিব ঠাকুর পার্বতী কে বলতে নি বলে পার্বতী পৃথিবী মে জিতনে তীর্থ হে করোড় করোড় বার চলে যাও, একবার অগর কোই গুরু বৈষ্ণব কে আত্মগত মে একবার শ্রী নবদ্বীপ ধাম কা পরিক্রমা কর লে উসসে করোড় করোড় গুণ জ্যাদা ফল মিলেগা। বলে পার্বতী ইয়ে বাত বিশ্বাস হোনা সাধারণ লোক লিয়ে কঠিন হে, কুছ লোক জব তক গঙ্গা সাগর নেই জাতে না সারা দিন ঘুমতে ঘুমতে পতা নি পায়খানা করে লিয়ে কিয়ে লিয়ে ও পানি উসমে জব তক দুষ্ট নেই লাগা তো উনকো চেন নেই পড়তা হে, कहता मैं गंगा सागर नहीं गया। लेकिन शंकर जी कहते पार्वती ये स्थान आने पर आपको गंगा सागर जाने का जरूरत नहीं, उससे करोड़ गुण ज्यादा आपको फल मिलेगा अगर यहाँ पर कोई दर्शन कर दिया। क्योंकि जैसे श्री नंदन गौरव हरि समस्त अवतारी कृष्ण तिनी होले গঙ্গাকে সমুদ্র তিনি বলছেন, এক স্বর্পে গঙ্গা তিনি হলেন সমুদ্র তিনি পত্নী রূপে, কখনো কখনো সমুদ্র গঙ্গা দেবীকে বলছিলেন গঙ্গা তুমি কত সৌভাগ্যবতী বলছে না, কৃষ্ণ স্বয়ং কলিযুগতে তিনি রাধারানীর অঙ্গকান্তি ভাব নিয়ে তিনি নবদ্বীপে তিনি জন্মগ্রহণ করে তোমার জলের মধ্যে কত সুন্দর তিনি জল বিহার করছেন, কত সুন্দর তিনি ক্রীড়া করলেন, তুমি কত সৌভাগ্যবতী আমার সেই সৌভাগ্য না। তখন গঙ্গা বলছে তুমি চিন্তা করবে না মহাপ্রভু তিনি 24 বর্ষ বয়সে তিনি যখন সন্ন্যাস নিয়ে তিনি যখন পুরী যাবে সেখানে সমুদ্র মধ্যে তিনি সেখানে জল ক্রীড়া করবেন, এত তুমি চিন্তা করবে না। কারণ সমুদ্র বলছে গঙ্গা সেটা তো ঠিক আছে কিন্তু হলেও যেরকম রাধারানীর না তিনটি স্বরূপের কথা রাধারানীর বলা হচ্ছে, একটি হলো বিরোহিনী, একটি হলো সংযোগিনী, একটি হলো কৃষ্ণনন্দিনী। রাধারানীর তিনটি যেরকম ভাবে কৃষ্ণ তিনি দ্বারকেশ তিনি মথুরেশ তিনি ব্রজেশ, যেরকম কৃষ্ণ তিনি বৃন্দাবনম পরিত্যেদ পাদকম ন গচ্ছতি, জৈসে কৃষ্ণ কমি বৃন্দাবন ছোড় করকে এই কদম ভি বৃন্দাবন কে বাহার নেই জাতে। রাধারানী জো বৃষভান নন্দিনী শ্রী রাধারানী উসি তরহ রাধারানী জি তব ভি রাধারানী ও বৃন্দাবন ছোড় করে এই কদম ভি বাহার নেই জাতি, লেকিন জো সংযোগিনী জো বিরহিনী ওহি রাধা ও জাতি হে বাহার লেকিন বৃষভান নন্দিনী জাতি হে। ইসলিয়ে শ্রী সমুদ্র কহতি হে হে গঙ্গা जब जब भी महाप्रभु नवद्वीप धाम छोड़ करके जाएंगे पूरी और वहां पर जल विहार करेंगे, लेकिन जो सच्चिदानंदन जो गौरव हरि है उनका भी तीन स्वरूप है, एक विरहिणी एक संजोगिनी और एक श्री महाप्रभु, उनका असली
स्वरूप है। जो सचिनंदन गौर हरि वो कभी भी नवद्वीप छोड़ करके कहीं बाहर जाते नहीं, इसलिए जो पुरी में गए कभी वो भी रहे नहीं। जैसे गंभीरा में रह करके विप्रलम्ब भाव से तीन रात दीवार में अपना नाम को बिस्तर लिए छह छह दरवाजा बंद कभी कभी बाहर निकल जाते हैं, कभी हाँ कभी जगन्नाथ वल्लभ वाटिका में, कभी आई तोटा में, कभी जगन्नाथ मंदिर को सामने, कभी समुद्र में उनको जमुना मान करके छलांग लगा देते हैं, कभी वो बिना ही नहीं है महाप्रभु। लेकिन जो जो सचिनंदन गौर हरि जो मूल स्वरूप है वो कभी भी नवद्वीप छोड़ करके बाहर कहीं एक कदम नहीं जाती। कौन कह रही है? कभी ये समुद्र ये गंगा को कह रही है, बोले गंगा तुम्हारे जितने सौभाग्य उतना सौभाग्य और किसी के है नहीं। हाँ देखो अभी यहाँ पर जब गुरुदेव आते थे कुछ विषय को लेकर के यहाँ पर थोड़ा सा हरि कथा थोड़ा सुंदर हो जाए, इसलिए हमारे कुल भक्ति वेदांत सुमित्रा गोस्वामी महाराज और भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज दो पक्ष ले लेते थे, थोड़ी सी हरि कथा थोड़ा हो जाए। हमारे त्रिविक्रम गोस्वामी महाराज भीम का पक्ष और हमारे महाराज श्री लखपति श्री समुद्र सेन का पक्ष लेते थे, लेकर के बड़ी आपस आपस में बड़ी सुंदर सुंदर यहाँ पर हरि कथा करते, लेकिन कोई चीज कोई हार नहीं होता था। जब हमारे महाराज भक्त नारायण महाराज बोलते थे लगता था ये जो बोल रहे हैं ना सही, संपूर्ण जी सही बोल रहे हैं, लेकिन जब त्रिविक्रम गोस्वामी महाराज खड़े होते थे महाराज का सारे पैट को काट देते थे, सब पेट को काट देते थे, लोग तो इन पक्ष पर जोर से ताली बजाया करते थे, त्रिविक्रम महाराज के पक्ष में सोचते थे ये जो बोल रहे हैं सही। फिर जब महाराज जी खड़े होते थे फिर उनको कथा को सारे खंडन कर देते थे, लास्ट में खंडन मंडन करते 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 ना कहीं मीमा का नहीं पहुंचते थे, इसलिए फिर सबके सब खड़े होकर के निताई गौर प्रेमानंदे राजयज्ञ वही कर सकता है, एक तो धन की जरूरत है और दूसरी समस्त राजा जब उनकी आनुगत्य को स्वीकार करें, और राजयज्ञ का जो मूल उद्देश्य है हम कृष्ण को सर्वोपरि रूप में कृष्ण की प्रतिष्ठा करना है, कृष्ण ही स्वयं भगवान, इसलिए उन्होंने चार दिशा में चार व्यक्तियों को भेजा, इस तरह के स्त्री भीम सेन को भेजा। यहाँ पर जो समुद्र सेन राजा रहते थे वो अभी नया है, अभी कोई ये अभी साधक है, लेकिन भीमसेन कौन है? प्रसिद्ध है, भगवान के नित्य परिकर है भीमसेन, वो साधारण व्यक्ति नहीं, भगवान के नित्य परिकर, और केवल इसी लीला में नहीं वो मध्वाचार्य रूप में भी, हम मध्वाचार्य रूप में आकर के महाप्रभु मध्वाचार्य संप्रदाय को स्वीकार करते हैं, दूसरे संप्रदाय को महाप्रभु स्वीकार नहीं किया, कारण है इसी संप्रदाय में उन्होंने बाल गोपाल रूप को देखा। महाप्रभु जो ब्रह्मा का एक दिन में जो अनर्पित चरित किया तो प्रेम को देने के लिए आए, वो ब्रज प्रेम को देने के लिए आए, महाप्रभु देखा और किस संप्रदाय में भाव है ही नहीं, वो केवल श्री मध्वाचार्य संप्रदाय में वो बाल गोपाल की सेवा, इसलिए महाप्रभु स्वीकार, वो भीमसेन ही वो मध्वाचार्य बन करके आए। इसलिए जब यहाँ पर इसलिए भीमसेन रागात्मिक व्यक्ति और ये जो समुद्र सेन अभी साधक है, अभी भगवत दर्शन नहीं हुआ, अभी उन्होंने जब भीमसेन दलबल को लेकर के आए यहाँ पर श्री समुद्र सेन राजा सोच रहे हैं, अभी तक तो कृष्ण दर्शन में हुआ ही नहीं, लेकिन कृष्ण दर्शन यहाँ हो सकता है, बोले कैसे? बोले अगर किसी तरह से ये भीमसेन को परास्त कर दिया जाए ना, और इनका इष्ट तो कृष्ण, कृष्ण गीता में प्रतिज्ञा किया कौन सा यह प्रति जानी नाम भक्त प्रति, बोले अर्जुन तुम प्रतिज्ञा करो मेरे भक्तों का कभी विनाश नहीं, इसलिए कृष्ण स्वयं प्रतिज्ञा किया, इसलिए कभी भी भक्तों का परास्त नहीं हो सकता है। और उसी समय भीमसेन क्या करेगा, किसी से परास्त कर दो तो वो पुकारेगा अपना प्रभु को, कृष्ण फिर क्या करे, कृष्ण फिर इनको रक्षा करने के लिए कृष्ण स्वयं यहाँ पर प्रकट हो जाएंगे, जब प्रकट हो जाएगा ना फिर इसी बहाना से क्या होगा, बस कृष्ण दर्शन हो गया, कृष्ण दर्शन हो गया। इसलिए जब यहाँ पर समुद्र सेन जब भीम सेन आए उन्होंने समुद्र सेन राजा उन्होंने आक्रमण कर दिया, जब आक्रमण कर दिया देखो आप लोग विचार करो, जब दोनों बच्चे में लड़ाई होता है ना, एक छोटा बच्चा और एक बड़ा बच्चा, पिता माता किसका पक्ष लेते हैं? छोटे बच्चे का, बड़े का पक्ष नहीं लेते, वो छोटे बच्चे का पक्ष पिता माता लेते हैं। अभी छोटा बच्चा कौन है? समुद्र से,
समुद्र सर छोटा बच्चा, भीम सर बड़ा बच्चा है, इसलिए बड़ा बच्चा होने के नाते अभी ये चाहता है कृष्ण दर्शन करना, इसलिए भीम सर के पास तो नहीं हो सकता है, लेकिन अभी चूंकि इसको कृष्ण दर्शन देना है इसलिए भगवान ने किया क्या, भीमसेन को भगवान ने उनको परास्त जब करवाया, भीमसेन भगवान को पुकारे, भगवान को पुकार दे इतने में कृष्ण प्रकट हो गए, जब कृष्ण प्रकट हो गए इतने में समुद्र सेन राजा दर्शन किसको किया, कृष्ण दर्शन किया, देखो हाँ प्रभु पानी आ गया, हाँ, राजा ने कृष्ण को दर्शन किया अभी, हाँ राधा कृष्ण को वहां पर नहीं आए, कृष्ण दर्शन किया है, इसलिए जब उन्होंने कृष्ण दर्शन उन्होंने की है, अभी आप लोग बताओ गुरु बड़ा ना चेला बड़ा होता है, अभी किसकी कृपा से उनको कृष्ण दर्शन हुई, भीम के, जिनकी कृपा से उनके दर्शन हुई वो बड़े हुए ना, जिसने दर्शन किया वो बड़े हुए, ये चीज को आप अच्छे तरह से दो। और दूसरी बात है देखो ये खिलमिल मच रहे हैं इनके अंदर में, क्योंकि ये परास्त होते हैं लेकिन ये परास्त मानना नहीं चाहते हैं। और एक फैक्ट देखो, कृष्ण गीता में कहते ही भगवत दर्शन करने का उपाय दिया है, बोले तस्वीर की प्रणिपा देना वही प्रश्न न सेवया उपदर्शन से ज्ञानम ज्ञानेन तत्व दर्शन। कृष्ण कहते अगर तुम भगवत दर्शन करना चाहती विधि है, पहले क्या करो उनको चरण में समागत हो जाओ, उसके बाद में उनकी सेवा करो, फिर प्रश्न करो, ऐसे नहीं जोर दिखा करके किसको हम परास्त करते, जब परास्त करके वो अपना प्रभु को बुलाए फिर उनको कृपा से दर्शन, ये नियम नहीं है, नियम होता है उनके चरण में शरणागत हो जाओ, शरणागत होने पर उनकी कृपा से भगवत दर्शन है। और देखो जिस समय कृष्ण प्रकट हुए वह महाप्रभु प्रकट हुए कितने लोगों दर्शन नहीं किया बताओ, कितने लोगों को दर्शन किया, साधारण लोगों भी उनको दर्शन किया है, लेकिन वो दर्शन को दर्शन नहीं मानी जाती है, क्यों, शास्त्र ने बताया श्रद्धा साधु संग भजन क्रिया अनर्थ निवृत्त रुचि निष्ठा आसक्ति भाव प्रेम प्रेमावस्था में भगवत दर्शन, उसको पहले जो भगवत दर्शन है ना वो दर्शन को दर्शन नहीं मानी जाती है, वो दर्शन को दर्शन नहीं मानी गई, क्योंकि एक व्यक्ति को रक्षा करने के लिए प्रकट हो गया उनका अनुसंग को दर्शन कर लिया, रक्षा करने को प्रकट उन्होंने तो भीम सैनिकों ने रक्षा करने के लिए, देखो इसलिए फेल हो गए। दूसरी चीज देखो इनकी उदाहरण देते हैं, क्योंकि ये नवद्वीप धाम में इनका बांस नवद्वीप धाम में, और नवद्वीप धाम होने का ना तो नवद्वीप धाम श्रेष्ठ बताया गया, इसलिए ये श्रेष्ठ मानी गई है, लेकिन भीम सैन की कोई कम नहीं, क्योंकि भीम सैन ने स्वयं राधा कुंड के ऊपर में वो वृक्ष बचित भजन किए हैं, जिस समय रघुनाथ दास गोस्वामी कृष्ण को राधा कुंड तो बना दिया, जब कृष्ण कुंड बनाने के लिए जा रहे थे पांडव लोग को स्वप्न दिया हम लोग यहाँ वृक्ष बन करके हम लोग राधा रानी की दासी बनने के लिए वृक्ष बनने, वो पांच पेड़ नहीं यहाँ पंच पांडव है, यहाँ पर राधा कुंड में वृक्ष भजन कर रहे, जो व्यक्ति राधा कुंड में वृक्ष रूप में, लेकिन उसको जो कहना हो तो वृक्ष रूप में होकर क्या हो गया, लेकिन श्री रघुनाथ दास गोस्वामी कहते बोले नहीं, ब्रज में जितने भीम गुल गुल्म लता वृक्ष, इसलिए कहते वृंदावन के वृक्ष को मर्म ना जाने कोई, दाल दाल और पत्ते पत्ते में श्री राधे राधे, वहां के वृक्ष कोई साधारण खंडन करने के लिए, हरे कृष्ण। न्याय मंदिरों में देखा जाता है कि कोई वकील लोगों को कोई पॉइंट को बुलवाना हो ना तो लंबी डिस्कशन करते रहते हैं, एक एक करके पॉइंट रखा जाता है और एक एक करके खंडन होता है। श्रीधर महाराज जी बोल रहे हैं कि राजा ने मात्र कृष्ण के दर्शन किए किंतु इन्होंने नवदीप धाम बात पढ़ने का समय नहीं मिलता, प्रचार भी करना है, उसमें मतलब कुमुद वन में दर्शन किया उन्होंने इसी समय में नहीं दर्शन किया, वो बाद में उन्होंने कुमुद वन में जाकर के उन्होंने दर्शन राधा कृष्ण किया, यहाँ पर नहीं किया। और प्रेमानंद अगर राधा कृष्ण का दर्शन किया राजा समुद्र सेन ने तो भीम ने कभी किया, पूछो कभी भीम ने राधा कृष्ण, अभी इनका उत्तर दूंगा, इनका उत्तर दूंगा, ये क्या पॉइंट रखते हैं, हम क्या बोलते हैं। दूसरी बात दूसरी बात श्रृंगार रस के पूर्णतम आलंबन मात्र कृष्ण है, अभी हम पीछे चंपा खट में भी सुन के आए हैं कि कवि जयदेव कितने उन्नत कवि हैं, कितने उन्नत भक्त हैं, किंतु उनके भी कलम रुक गई जब वो ये सोचने लगे स्मरण गरल खंडनम लिखूं या ना लिखूं। मध्वाचार्य जी भागवतम की टीका लिख रहे हैं किंतु जहाँ पर ब्रह्म विमोहन लीला का प्रसंग आया और ब्रह्मा जी उनके गुरु हैं,
ब्रह्मा जी हमारे संप्रदाय के मूल गुरु हैं, अगर वो ही मोहित हो गए तो फिर आगे कैसे वंश परंपरा बढ़ेगी, गुरु परंपरा आगे कैसे बढ़ेगी। उनकी कलम रुक गई। फिर रामानुजाचार्य जी भागवतम की टीका लिख रहे हैं और उसमें वो बेलवन का प्रसंग आया कि लक्ष्मी जी भी लोभ करती है कि मेरा भी कृष्ण लीला में प्रवेश हो और मैं भी कृष्ण के साथ गोपियों की तरह विहार करूं। जब ऐसा प्रसंग आया तो रामानुजाचार्य जी की भी कलम रुक गई। ऐसा अद्भुत श्रृंगार रस हमारे श्रीधर महाराज को समझ आने में अभी दो चार जन्म लग सकते हैं। इसके अतिरिक्त अगर कोई बिंदु सिद्ध करना हो तो उसकी परिपाटी है कि पांच बिंदु लिए जाते हैं। पहला क्या है? विषय। दूसरा क्या है? संशय। जहां पर विषय होगा वहां संशय भी उठेगा। तीसरा क्या है? पूर्व पक्ष, क्योंकि विरोधी भी होंगे। और चौथा है उत्तर पक्ष, उसके खंडन करने वाले भी होंगे। और पांचवा है संगति, जो सर्व सामान्य समाधान प्रस्तुत करे। इन्होंने विषय ठीक से उठाया ही नहीं। बड़ा सीधा सा विषय है, अगर छोटे बच्चे का माता पिता पक्ष लेते हैं इससे यह सिद्ध नहीं हो जाता कि छोटा बच्चा समझदार नहीं हो सकता। हो सकता है छोटा भैया बड़े भैया से ज्यादा समझदार हो। जैसे नंद बाबा के बड़े भाई हैं, किंतु नंद बाबा को परजन्य पिताजी ने राजा बनाया, इसलिए ऐसे पॉइंट रखने से तो कोर्ट में जज ही कहेगा चल जाओ तुम्हारा केस खत्म हुआ। ऐसे थोड़ी होता है। तो चूंकि समय कम है इसलिए हरे कृष्ण देखो ये आपको भ्रमित कर रही है। ये पॉइंट पॉइंट से कौन से जा रहे हैं, इस बार हम भी उतर रहे मैदान में। तो अभी पूज्यपाल श्रीधर महाराज ने एक बात कही कि समुद्र सेन छोटा बच्चा है और भीम सेन बड़ा है, परिकर है। अरे परिकर होने से क्या होता है? यदि हम कृष्ण परिकर और गौर परिकर की तुलना करें तो वहां पर गौर परिकर का पलड़ा ही भारी पड़ता है। उदाहरण के रूप में जगाई मदाई माँ प्रभु की कृपा को प्राप्त हुए गौर परिकर की ये विशेषता है कि गौर परिकर कृपा प्राप्त करके श्री चैतन्य महाप्रभु से प्रेम प्रदान प्राप्त करके आगे प्रेम प्रदान कर सकते हैं, लेकिन कृष्ण परिकर कृष्ण की कृपा को प्राप्त करके उनके परिकर बन के उनकी सेवा में नियुक्त तो रहेंगे, उनकी सेवा में आस्वादन तो करेंगे, लेकिन आगे वो कृष्ण प्रेम प्रदान नहीं कर पाएंगे। ये गौर परिकर का वैशिष्ट्य है। बोलो सचिन गौर हरि। एक बात और, देखा श्रीधर महाराज जी ने एक और बात कही कि भीमसेन अपने स्वरूप में फिक्स है, राधा कुंड में भजन कर रहे हैं। अरे राधा कुंड में भजन करने पर क्या राधा दास को प्राप्त कर सकते हैं? ऐसे तो भीष्म पितामह भी अखंड ब्रह्मचारी और द्वारिका परिकर है, और जब वो बाणशैया पर लेटे हुए हैं कृष्ण समस्त पांडवों को लेकर, जब भीमसेन जी के भीष्म पितामह के पास आकर पांडवों को सांत्वना देने के लिए आए, उस समय भीष्म पितामह भी गोपियों की स्तुति कर गोपियों की स्तुति कर रहे हैं कि ललित विलास वल्गु हास प्रणय निविष्ट कल्पुत्रमाना कृत मनु कृत मादक प्रकृति मग्न यस्य किल गुमोद वद्वा। ये द्वारका परिकर है भीष्म पितामह और क्या है? अखंड ब्रह्मचारी। लेकिन क्या कह रहे हैं श्लोक के माध्यम से? कह रहे हैं मुझको तो वो लीला स्मरण हो आ रही है, जब श्री कृष्ण रास लीला से अंतर ध्यान हुए समस्त गोपियों ने श्री कृष्ण की लीलाओं का अनुकरण किया। तो स्मरण तो कर रहे हैं उस वस्तु का, लेकिन क्या उस ब्रज रस में भीष्म पितामह जी की अवस्थिति है? नहीं है। इसी प्रकार भीमसेन पांच पांडव राधा कुंड पर यदि भजन कर रहे हैं लेकिन उस वस्तु को प्राप्त नहीं कर सकते जो गौर कृपा से किसी भी साधक को भी प्राप्त हो सकती है। और गुरु जी भी एक बात बोलते थे, प्रहलाद महाराज जी का उदाहरण और अम्बरीश महाराज का उदाहरण। प्रहलाद जी अपने स्वरूप में अवस्थित हो चुके हैं लेकिन अम्बरीश महाराज अभी साधक हैं, लेकिन साधक होने पर भी
उनकी स्थिति प्रहलाद महाराज से श्रेष्ठ है, ये मेरा कहना नहीं, ये गुरु जी का कहना है। बोले सचिनंदन गौर हरि की। ये लोग आपको भ्रमित करती है, आप नहीं भ्रमित नहीं कर रहे। देखो आप बैठ सुनो, ये लगता है ये ग्रंथ पढ़े नहीं कोई, बचपन कोई ग्रंथ ही नहीं पढ़े। हम लोग सुन लो, इन्होंने ये बताया जो महाप्रभु का परिकर वो गौर प्रेम से कृष्ण प्रेम एक तो राधा कुंड में वृक्ष रूप में प्राप्त किया, उसका फल स्वरूप उन्होंने पुनः चैतन्य चैतन्य पढ़ो, फिर उन्होंने गौरव परिकर बन करके श्री जगन्नाथपुरी में है, जहाँ पर श्री अलारनाथ है, गोपीनाथपुर है, और राय रामानंद का भैया बनकर के प्रकट हुए महाप्रभु का परिकर में। इसलिए चैतन्य चरितामृत में बताया, महाप्रभु खुद कह रहे भूमि पांडु, तुम्हारा ये जो पंच पुत्र है ये पंच पांडव है, और वहां पर डायरेक्ट बताया पंच पुत्र संगे नाचते राय भवानंद, ये महाप्रभु का प्रेम में, ये पंचपुत्र महाप्रभु का प्रेम में नृत्य किया, साक्षात रूप में महाप्रभु का परिकर बन करके आए। हाँ, इन्होंने ये बताया है इनका निज स्वरूप में स्थिति। श्री जीव गोस्वामी कहते हैं मुक्तापि भगवत विग्रहम का भगवतम सदंतम, एक साथ में जो मुक्त पुरुष होते हैं जैसे राजा मानते हैं, इनको कितने स्वरूप, एक विशाखा स्वरूप, एक ललिता, अर्जुना सखी, अर्जुना गोपी, बहुत रूप में कृष्ण सेवा कर रहे हैं। उसी तरह मुक्त अवस्था में जो मुक्त पुरुष एक साथ में वो बहु स्वरूप में भगवत सेवा कर ही रहे हैं, मध्वाचार्य रूप में, फिर ब्रज में वहाँ वृक्ष बनकर वहाँ पर भी भगवत राधा रानी के दासवत रूप में, इतना नहीं फिर महाप्रभु का परिकर बन करके महाप्रभु के साथ में महाप्रभु का प्रेम है, निताई गौर प्रेमानंदे हरी हरी बोल। इसमें किसी रूप में भी उन्होंने प्रकट हुआ, सब रूप में उन्होंने प्रकट हो गए, बोले निताई गौर प्रेमानंदे हरी हरी बोल। देखो बड़ी सी बात।